चलिए दोस्तों, आज हम मिक्सी मशीन चेक करना बताएंगे। मिक्सी मशीन कैसे चेक किया जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये वायर लगा रहे हैं और ये चल नहीं रहा है। ठीक है, तो हम देखते हैं इसके अंदर क्या खराब है, क्यों नहीं चल रहा है। सबसे पहले तो ये देखना होता है, बाहर आ जाता है रीसेट बटन, जो कि नहीं चलता है ओवरलोड के कारण, या ख़राब होता है तो भी नहीं चलता है। तो इसका सबसे अच्छा उपाय है कि ऐसा आप कर लीजिए, दोनों को आपस में ऐसा जोड़ लीजिए। फिर इस प्लग को लगाइए, फिर देखिए क्या होता है। ये फिर भी नहीं चल रहा है। अब चलिए सीरीज चेक करते हैं, इसको क्या दिक्कत है। मेन लाइन निकाल देते हैं। वायर को भी चेक करके देख लेते हैं, कई बार वायर खराब होता है। देख पा रहे होंगे, ये सही है। सीरीज से चेक करके देखते हैं क्या दिक्कत है। हमारा कार्बन ओके है कि नहीं। कार्बन ओके है। और इसके बाद आता है कॉइल। दोनों कॉइल सही होगा तभी चलेगा। एक कॉइल चेक करते हैं सही है कि नहीं। देख पा रहे हैं, बता रहा है सही है। ये भी सही है, ये भी लुक सही है, सब सही है। फॉल्ट है कहाँ, चलिए देखते हैं। ये कॉइल ओके है आपका, कार्बन भी ओके है। अब इस कॉइल का दो सेरा है, ये देखते हैं। एक दो तार है जिसमें एक यहाँ आया हुआ है और एक ये है। ये खराब है कॉइल आपका, ये कॉइल आपका बिल्कुल खराब है। अब इसको देखते हैं, रिपेयर हो जाता है कि वाइंडिंग करना पड़ेगा। थोड़ा देर देखते हैं कैसे होता है, खोल लेते हैं, उसके बाद फिर आपको बताते हैं। चलिए दोस्तों, इसको ओपन करते हैं, कैसे ओपन होता है, फिर इसको कॉइल बना के देखेंगे।
जंग खाया हुआ है। खुल गया। हमारा मोटर निकल जाएगा, फिर इसको देखते हैं कॉइल रिपेयर होता है कि नया बनाना पड़ेगा। ये वाला फील्ड कॉइल ख़राब है, कहीं से दिख तो रहा नहीं है। चलिए इसको फटाफट खोल लेते हैं। शायद यहाँ रगड़ खाया हुआ है पंखी से, यहीं से कट गया हूँ। चलिए खोलते हैं, देखते हैं रिपेयर होता है कि नहीं। इसी वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि पूरा मिक्सर मशीन कैसे चेक होगा। सारा प्रॉब्लम आपको दिखा दिए हैं, प्रॉब्लम है कहाँ। अगर कोई प्रॉब्लम आपको लगे, समझ में ना आए, तो कमेंट करिएगा, ज़रूर आपको रिप्लाई करेंगे। चलिए देखिए ख़राब कहाँ है, देखिए यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे रगड़ चुका है, इसके कारण यहाँ पे कट गया है वायर। देखिए दूसरे कॉइल में भी थोड़ा सा मारा हुआ है, ताकि ये ठीक है। ये पंखी नीचे था, पंखी को इस बार रिपेयर करेंगे तो इसको ऊपर कर देंगे आप, ऐसा अब नहीं लगेगा। इसी के कारण ये ख़राब हुआ है, नया मशीन है। एल्युमिनियम वाइंडिंग है, कॉपर वाइंडिंग होता है, तो इस पर सोल्डिंग कर दिया जाता है, चल जाता है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से आप कोई भी मिक्सी मशीन का कॉइल रिपेयर कर सकते हैं। इसका अलग से वीडियो बना देंगे कैसे बनता है। थैंक यू दोस्तों।